क्या आप काली मिर्च और शहद को मिलाकर खाते हैं? यह सिर्फ एक घरेलू नुस्खा नहीं, बल्कि कई गंभीर बीमारियों का रामबाण इलाज है। चलिए जानते हैं कैसे। सर्दी, खांसी और गले की खराश के लिए यह बेस्ट है। काली मिर्च की गर्मी और शहद की नमी गले में जमे बलगम को पिघलाकर तुरंत राहत देती है। यह इम्यूनिटी बूस्टर है। यह शरीर में व्हाइट ब्लड सेल्स को सक्रिय करता है, जिससे आप वायरल बुखार और इन्फेक्शन से लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। वजन घटाना है? काली मिर्च का पाइपरिन फैट सेल्स को तोड़ता है और शहद मेटाबॉलिज्म तेज करता है, जिससे पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघलने लगती है। पेट में गैस या बदहजमी है? यह मिश्रण पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड बढ़ाता है, जिससे भारी से भारी खाना भी आसानी से पच जाता है और पेट हल्का रहता है। चेहरे पर कील मुहासे हैं? यह खून को साफ करता है। इसके एंटीबैक्टीरियल गुण स्किन इन्फेक्शन को खत्म करते हैं और चेहरे पर एक नेचुरल ग्लो लेकर आते हैं। डिप्रेशन या तनाव महसूस हो रहा है? काली मिर्च दिमाग में सेरोटोनिन हार्मोन बढ़ाती है, जिससे मूड अच्छा होता है और मानसिक थकान तुरंत दूर हो जाती है। सांस लेने में तकलीफ है? यह अस्थमा और छाती की जकड़न में बहुत फायदेमंद है। यह श्वास नली की सूजन कम करता है और फेफड़ों को साफ रखता है। सबसे खास बात, यह पोषक तत्वों का अवशोषण बढ़ाता है, यानी जो भी आप खाते हैं उसका पूरा विटामिन और मिनरल आपके शरीर को सही से मिल पाता है। तो रोज सुबह 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर खाएं। अपनी सेहत सुधारें और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें।